कोई ना। सर हमारी गेम का नाम है मैं इंसान हूँ। मैं इंसान हूँ। सर इसमें हम 5 सवाल पूछेंगे, अगर आपने सही जवाब दिया तो आप 5 लाख रुपए जीत सकते हैं। अच्छा दसो कि गेम है, दसो। सर आपका पहला सवाल, हम्म। बिल्ली आपकी रिश्ते में क्या लगती है? बिल्ली बिल्ली मासी लगदी साडी बिल्ली। कैसे? बिल्ली घर दे कहंदे हुंदे छोटे हुंदे बिल्ली हमारी मासी है, बिल्ली मासी लगदी साडी। सर दूसरा सवाल, अगर घोड़ा आपका चाचा हुआ तो घोड़ी क्या हुई? तो घोड़ी साडी चाची हुई फिर। सर हम तीसरा सवाल पूछे, ओके। आपके पूर्वज क्या थे? साडे पूर्वज बांदर सी। सर बांदर थे? हाँ हाँ बांदर सी साडे पूर्वज, घर दे कहंदे हुंदे छोटे हुंदे बांदर सी। पढ़ा हिस्ट्री च। अच्छा सर, अगला सवाल, जब आपके माताजी गुस्से में होते हैं तो आपको क्या बोलते हैं? ये तो किसका पुत्र है? खोते का पुत्र। हेलो हाँ जी। सर, आप ये गेम नहीं खेल सकते। क्यों? सर गेम का नाम क्या है? मैं इंसान हूँ। और सर आप तो इंसान है ही नहीं। ऐ कितना कह सकता तुम? सर बिल्ली आपकी मासी है, पूर्वज आपके बांदर है, घोड़ी आपकी चाची है, खोते के आप पुत्र हो। तेरी तित्ती खड़ जो है किथे तू? सर मेरी बात सुनो। मैं दसा सर बिल्ली आपकी मासी नहीं है। बिल्ली तेरी मासी है साला, तू बांदर सुनया। सर आपने कहा मेरे पूर्वज बांदर है। तू ही पूछा कि ये पूर्वज बांदर नहीं? आपने ये भी कहा कि मैं खोते का पुत्र हूँ। तुम ही खोते पुत्र कौन? सर आपने खुद कहा घोड़ी मेरी चाची है। घोड़ी तेरी चाची है साला लाला। आपका कोई इंसान रिश्तेदार है? खुद ही तो आप बता रहे हो, फिर कह रहे हो मैं इंसान हूँ।